अब बात कर्नाटक की। कर्नाटक वासियों को लेकर बीजेपी ने अपना घोषणा पत्र जारी करने के बाद कांग्रेस ने आज अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। घोषणा पत्र के दौरान कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धरामैया और कर्नाटक कांग्रेस अध्यक्ष डीके शिवकुमार मौजूद रहे। पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने घोषणा पत्र जारी करते हुए कहा कि हम कर्नाटक की जनता को किए गए वादों पर पूरी तरह से खरा उतरेंगे। कांग्रेस पहले ही अपने 5 प्रमुख चुनावी वादों का खुलासा कर चुकी है। इसके अलावा कांग्रेस ने आरक्षण को 50% से बढ़ाकर 75% करने का भी वादा किया। कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में बजरंग दल और PFI जैसे संगठनों पर प्रतिबंध लगाने का भी आश्वासन दिया है। एक साल पहले हमने कर्नाटक की जनता से बातचीत करनी शुरू की। हमने सर्वे किए और हमने आपसे, कर्नाटक के युवाओं से, माताओं से, बहनों से पूछा कांग्रेस पार्टी को क्या करना चाहिए, और आपने हमें 5 चीजें बताई। 5 कामों को हम पहले दिन पहली कैबिनेट मीटिंग में पास करने जा रहे हैं। बीजेपी ने आपको 1100 रुपए का सिलेंडर दिया, 90 रुपए का डीजल, 100 रुपए का पेट्रोल। हम आपको गृह लक्ष्मी स्कीम देने जा रहे हैं। गृह लक्ष्मी स्कीम मतलब कर्नाटक की महिलाओं को 2000 रुपए हर महीने। बीजेपी दो बीइंग इन ए गवर्नमेंट फॉर लास्ट 3 years, दे नेवर लुक्ड एट पीस, दे नेवर लुक्ड एट डेवलपमेंट, दे लुक्ड एट हेटेडनेस। वी आर लुकिंग एट कम्युनल हार्मनी, दैट इज सर्व जनांगद शांतिय तोट। दीक्षा, there is a ceiling imposed by the Supreme Court of India. The ceiling, the reservation is shall not 50 beyond 50%. Now we wanted to amend the constitution and to make it 75% in order to accommodate all categories: OBC, Sadukars, Sadul tribes, Lingayats, Okligas, Muslims. So we have to accommodate all these people. We have to increase. There is no other go except to increase the ceiling. See, you ban everybody who spread hate. Whichever organization, whichever religion they belong, you ban PFI. At the same, you ban Bajrang Dal. You ban Shivram Sena, and which are all the other agencies, whether it is Muslims, Christians, Hindus, you all ban all of them. We welcome it. Don't be selective. When you say about PFI, your credibility would have been done if you banned Bajrang Dal and all other organizations, isn't it? In its manifesto, they mention saying that they want to ban Bajrang Dal. You see, Congress in today's manifesto has said many things. They said they will ban Bajrang Dal, they will repeal Anti-Conversion Act, they said they will also repeal the ban on cattle smuggling or Go Haita Kanun jo hai, that also they will repeal. It looks like completely a manifesto of Muslim League. Today, I am sure if Jinnah would have alive, he would not have endorsed this manifesto, because it is more communal than what even Jinnah has preached. My only assessment that Congress has been completely hijacked by the Muslim fundamentalists, and this manifesto take Congress so low that even I cannot describe. So Congress also promises that to increase their reservation from 50% to 75%. Look, I have no issue. You increase reservation from 50%. Already Chief Minister Bommai has increased reservation from 50. But problem is, why Congress promised reservation only for Muslim in their manifesto? Why Congress has not promised reservation for Hindus? Why Congress has not promised reservation for Sikh? What harm they have done? Only Muslim has contributed to this nation. और इसे पर ज्यादा जानकारी के लिए मेरी सहयोगी नेहा इस वक्त मेरे साथ जुड़ चुकी है।
तो बीजेपी पी के बाद अब कांग्रेस ने अपना मैनिफेस्टो जारी कर दिया है, उसमें कई ऐलान हुए हैं कर्नाटक के लोगों के लिए, जिसमें महिलाओं के लिए ऐलान है और फ्री यूनिट का भी ऐलान है। लेकिन एक ऐलान जिससे बीजेपी को अब आपत्ति हो रही है वो है बजरंग दल की तुलना पीएफआई के साथ करने पे, तो इसी को लेकर अब बयानबाजी भी शुरू हो गई है। जी बहुत बहुत शुक्रिया नेहा आपका इस तमाम जानकारी के लिए। और आपको बता दें कि आज कर्नाटका के लिए कांग्रेस ने अपना मैनिफेस्टो जारी कर दिया है, जिसमें उन्होंने हाउसवाइफ के लिए 2,000 रुपए प्रति माह देने का वादा किया है, फ्री पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी महिलाओं को देने की बात की है। तो एक तरफ जहां बीजेपी ने कुछ फ्रीबीज का ऐलान किया था, वहां आज कांग्रेस ने भी कुछ ऐसे ही ऐलान किए हैं। इसी के साथ ही कोटा रिजर्वेशन की अगर हम बात करें तो वो 50% से 75% तक बढ़ाने का उन्होंने वादा कर दिया है। तो ये कुछ वादे हैं, कुछ ऐलान हैं जो कि आज कांग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो में किए हैं। और इस